राम नाम सभी को। कैसे आप समझ सकते हो, आप सब ठीक होंगे, मैं ठीक हूँ। गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे वीडियो में। तो गाइस मैं जल्दी स्टार्ट कर रही हूँ शाम से, क्योंकि आप सबको पता है बच्चे स्कूल में जा रहे हैं और मैं दिन में रहती हूँ दुकान पे। और बच्चे आने के बाद मैं वीडियो बना पाती हूँ। तो ये 3 बजे स्कूल से आते हैं, उसके बाद ट्यूशन चले जाते हैं, फिर 6 बजे स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं रेडी हो चुकी साड़ी पहन के। तो आज मैंने पहने ग्रीन कलर की साड़ी। बहुत बार ये कमेंट आया दीदी आपने ग्रीन कलर की साड़ी पहनी है, उसमें बहुत अच्छी लगती है। तो कमेंट में जरूर बताना कैसी लगती है। आज मैं अभी तो दुकान में हूँ, क्या बताऊँ, देखते हैं आज खाने में क्या बनता है क्या नहीं बनता। अभी तो मैंने सोचा वैसे मैंने ले रखी है ये सब चीज़ें। तो गाइस मैं आ गई हूँ दुकान बढ़ा के, और अब मैं बना रही हूँ आज आलू की सब्ज़ी। गाँव में इसको बोलते हैं कैरी। तो मैंने में कुकर में डाला है मेथी और वो जीरा, और आम भी देखो मैंने उबाल लिया है। ये आम भी है, मैं सोचा वो आलू समझ रखा था। आलू नहीं, आम भी है कैरी। और मैं इसको डायरेक्ट खट्टी है क्यों बिगाड़ रहा है, इसको डायरेक्ट इसी में डाल दूँगी। फिर डाल दूँगी हल्दी मिर्ची, फिर डाल दूँगी मिर्ची, फिर डाल दूँगी हल्दी, नमक, ये नमक। पहले इसको मिक्स कर देंगे। तो बस मैंने ये सब्जी छोड़ दिया, उसमें मैं डाल देती हूँ पानी, और थोड़ा सा मीठा जाएगा उसमें, क्योंकि आम की सब्जी खट्टी मीठी अच्छी लगती है। इसमें डाल देती हूँ मैं थोड़ी सी चीनी, और परेशान क्यों कर रहा है, वो जैस कर रहा है। आज मैंने इसमें चीनी भी डाल दी है। अभी उबलती रहेगी जब तक मैं लगा लेती हूँ आटा। और गाइस आज हमारे साथ पोपट हो गया, आज हमारी चक्की नहीं चली, पता नहीं चलते चलते किसी का आटा पीसना था, बीच में बंद हो गई। तो अभी मिस्त्री को बुलाया मैंने रात को, क्योंकि सुबह तो उड़ते ही चक्की चाहिए, गेहूँ पड़े हैं किसी के भी, तो पिसेंगे नहीं तो सुबह कैसे लेके जाएंगे वो। मैंने अभी मिस्त्री को बुलवाया, देखते हैं क्या हो गया। घूम के आवाज़ आ रही है मोटर में। और गैस टाइम शायद 10:30 या 10 हो रहा है, मैंने देखा नहीं अभी। इधर इतने सारे बर्तन पड़े हैं, रसोई देखो कैसे फैली पड़ी है। तो मैं जल्दी जल्दी सबको समेटती हूँ। बोतल भी खाली पड़ी है, पानी पीने के लिए सब वो करते हैं, भरता कोई नहीं है। और आपको टाइम भी दिखाती हूँ मैं कितना टाइम हो रहा है। और देख सकते हो बस रात के बज रहे हैं 10, और इधर एसी चल रही है। और इतने सारे ड्राई फ्रूट कौन डाल के खाता है, पहले ये बताओ। भैंस को भी दूंगा तो। भैंस के भी दूंगा, और गर्मी करेंगे तब सूख के। इनको भिगो के नहीं खा सकता सुबह, एक साथ खाएगा तो ये कौन से ज्यादा तेरे को काम देंगी। तो चलो गाइस मैं जल्दी से लगा लेती हूँ आटा और करती हूँ बर्तन साफ, जब तक मिस्त्री आएगा। फिर आप सबको भी दिखाती हूँ चक्की में क्या हो गया, चक्की में नहीं मोटर में क्या हो गया। तो गाइस मैंने खाना बना लिया है, देखो अभी सब्जी बन के तैयार हो गई। मैं इतने पतले पतले बनाती हूँ, और बच्चे सो गए हैं, खाना खा लिया इन्होंने, सबने खाना खा लिया। मान से नीचे सोता है, पहले मैं सोती जब बोलता मम्मा मैं सोना नीचे। मैं खाना खा रही हूँ, और चक्की का मिस्त्री अभी नहीं है, मोटर देखने वाला सुबह आएगा, तो सुबह आप सबको दिखाती क्या है।